दोस्तों फिर स्वागत है एक रील वीडियो में। और देख सकते हैं हमारे पास जो बाइक आई हुई है पल्सर 150 UG4 बाइक है। BS4 वाली है, कार्बोरेटर बाइक है। और इस बाइक में क्या प्रॉब्लम है, जब भी स्टार्ट करते हैं तो ये फटाक फटाक का साउंड आता है, फटाका का तरह आवाज़ करता है। कैसे आवाज़ करता है और चलिए फाइनली आपको यहाँ का आवाज़ सुनाते हैं। ठीक है, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये आवाज़ किस चीज़ का है। ठीक है, जो अच्छा मैकेनिक, जो एक्सपर्ट मैकेनिक होगा वही कमेंट करके आप बताइएगा क्या चीज़ की आवाज़ है। यहाँ से चाबी ऑन कर दिया। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं आपको। आप सब कमेंट करके जरूर बताइए किस चीज़ का आवाज़ है। ठीक है, ऐसा टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, वीडियो को सीधा सीधा शेयर कीजिएगा।